चलो तो खेत में जाते हैं अब ट्रैक्टर लेके। ये देख सकते हैं हमारा ट्रैक्टर कैसा है। चलो स्टार्ट। पहले तो मैं स्पीड लगाता हूँ। अरे अरे गाड़ी आ गई बीच में। खेत में जाते हैं अभी। सीधे खेत है हमारा। अरे भाई साहब रास्ता चूक गया। चलो चलो, ये देख सकते हैं कैसे कर रहा है ट्रैक्टर। अरे भाई अभी ट्रैक्टर घुमाया है खेत की ओर, तो चले देखते हैं। जा रहा है ट्रैक्टर अभी खेत में। ट्रॉली लगानी है इसको पीछे। अरे अरे एक्सीडेंट हो गया। धीरे से जाता हूँ। इधर चट्टानों पे पास हमारा खेत है। चलो खेत में जाते हैं अभी। ये देख सकते हैं ट्रैक्टर कैसा भाग रहा है। चट्टान चढ़ नहीं पा रही। ये भाई साहब हवा में पूरा ट्रैक्टर हो गया। देख सकते हैं आगे नहीं जा रहा, तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो, जाएगा आगे। चलो चलो बच्चों चलो, देखो ट्रैक्टर कैसे जा रहा है आगे। धीरे धीरे धीरे, जंदे जंदे जंदे। चलो नीचे जाते हैं फिर। अरे यार ट्रैक्टर पलटे हो गया इधर। क्या दौड़ रहा है ट्रैक्टर। इधर हमारा खेत है।